नॉर्दर्न रेलवे मेंस यूनियन कालका शिमला शाखा की अहम मीटिंग कालका रेलवे स्टेशन पर की गई। इस मौके पर यहां अंबाला से यूनियन पदाधिकारीगण पहुंचे हुए थे। यहां रेलवे स्टेशन पर भारी संख्या में रेलवे कर्मचारी एकत्रित हुए। कर्मचारियों ने यूनियन जिंदाबाद के नारे लगाए। यूनियन पदाधिकारी श्री बाजवा ने कहा कि संविधान के मुताबिक 3 साल बाद यूनियन के चुनाव करवाए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश के कुल 13 लाख में से 7 लाख कर्मचारी न्यू पेंशन स्कीम के तहत आते हैं। बाद में कर्मचारियों की समस्याएं भी सुनी गई। 13 लाख में से हमारे पास 7 लाख लोग ऐसे कर्मचारी हो गए हैं जो न्यू पेंशन स्कीम में आते हैं। ये कालका में 3 साल के बाद हमारा संविधान है कि हर ब्रांच के इलेक्शन होते हैं, तो आज इसके इलेक्शन है, तो इलेक्शन भी होंगे और साथ में जो है कैडर को जागरूक भी करेंगे।